हेलो गाइस, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल। तो आज की वीडियो में आपको बताता हूँ जो अपनी पल्सर RS 200 होती है और पल्सर NS 200 और AS 200, इसमें क्या होता है, इसकी जो चेन एडजस्ट होती है इसमें एक उसमें नंबरिंग होती है। तो आपको आज बताऊंगा आप कैसे उस चेन को एडजस्ट करें। मतलब इस बाइक में सिर्फ ये RS NS और AS में होता है ये सिस्टम कि इसमें चेन एडजस्टर में नंबर दिए हुए रहते हैं। तो आप वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, आपको मैं बताता हूँ इसे कैसे एडजस्ट करें और कैसे टाइट करें, ठीक है। और मुझे वीडियो के नीचे कमेंट करके बताइएगा कि आपको वीडियो कैसी लगी, ठीक है। और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को लाइक कीजिएगा। थैंक यू। हाँ तो गाइज आप देख सकते हैं ये अपनी बाइक है, मैंने इसको स्टैंड पे लगा चुका हूँ। इसमें मेन स्टैंड होता नहीं है तो मैंने कार का जैक लगाया है जिससे इसका व्हील ऊपर आया है, मतलब अब व्हील फ्री है। तो आपको मैं बताता हूँ इसकी चेन कैसे एडजस्ट करना है। ये मतलब प्रोसेस NS RS AS के लिए है क्योंकि उनमें ये ऐसा चेन एडजस्टर आता है और बहुत सिंपल है इसको करना, मतलब इसकी चेन टाइट करना। तो सबसे पहले आपको बता दूँ इसमें टूल्स कौन कौन से लगेंगे। तो सबसे पहले ये 22 नंबर का स्पैनर लगेगा जो कि ये मेन बोल्ट के लिए रहेगा, और एक 17 नंबर का जो उस साइड में जो बोल्ट है उसके लिए, मतलब नट के लिए, ठीक है। और एक स्क्रू ड्राइवर लगेगा जिससे ये एडजस्टर को अपने को, मतलब इससे हैमर से मारेंगे, मतलब ठोकेंगे तो वो टाइट हो जाएगा। तो मैं आपको दिखाता हूँ। ये हो गया एक नट, ये यहाँ पे मतलब एक बोल्ट, और ये बोल्ट है 22 नंबर का, और एक ये है जो कि है 17 नंबर का। तो दोनों तरफ लगाना पड़ेगा, ठीक है। तो मैं आपको अब ओपन करके बताता हूँ पूरा, ठीक है, और कैसे टाइट करना है। हाँ तो गाइस आप देख सकते हैं मैंने स्पैनर लगा चुका हूँ 22 नंबर का। तो आपको इसको यूज़ करना है सबसे पहले। और गाइस मैं अगर आपको बता देता हूँ, अगर ये बोल्ट खुलने में दिक्कत करे तो इसमें थोड़ा ऑयल या WD-40 स्प्रे आता है उसे डाल दीजिए, क्योंकि ये अभी बहुत ज़्यादा हार्ड हो गया था। तो मैंने इसको, हाँ तो गाइस आप देख सकते हैं चेन बहुत लूज है, देख लो, ठीक है। ये आपको लग रही टाइट है बट उतनी टाइट नहीं है, चेन लूज है क्योंकि अभी बोल्ट बोल्ट खोले तो उससे थोड़ी सी एडजस्ट हो गई होगी वो, इस वजह से टाइट लग रही है, बाकी लूज है पूरी। तो आप देख सकते हो अभी इसका ये एडजस्टर कितने नंबर पे है। तो अभी है ये 24 25 26, मतलब ये अभी है 24 नंबर पे, 24 और 25 के बीच में है, ठीक है, देख सकते हो आप। तो मैं अब इसको टाइट करता हूँ। तो इसके लिए आपको हैमर लगेगा और हैमर से यहाँ पे पुश करना है इसको, मतलब यहाँ पे ठोकना है इसको कुल मिला के। तो मैं इसको ठोकता हूँ और उसके बाद देखते कितने पे नंबर पे आती है। तो गाइस अभी आप देख सकते हो बहुत ही सिंपल है, चेन अपनी टाइट हो चुकी है। और अभी कितने नंबर पे है ये, अभी ये है 24 25, सॉरी 24 है, उसके बाद ये 26 नंबर है, उसके बाद 28 है। तो ये 26 और 28 के बीच में है, ठीक है, मतलब 27 नंबर पे। और 27 नंबर इसमें दिया हुआ नहीं है, बस एक लाइन बनी हुई है। तो मैं हल्का सा और कर दूंगा तो ये एकदम प्रॉपर अब 27 नंबर पे आ चुकी है, ठीक है। शायद आपको अच्छे से दिख रहा हो, देख लो, ठीक है। ये यहाँ पे पॉइंट देख रहे हो आप, ठीक है। तो ये हो गया 27 नंबर, क्योंकि ये 26 नंबर और ये 27 और यहाँ पे 28, तो ये मतलब 26 और 28 के बीच में, मतलब 27 नंबर पे, ठीक है। अब मैं उस साइड की भी वैसे ही करता हूँ, ठीक है। सेम जैसे इधर नंबर है उधर ही साइड, उस साइड भी आपको उसी नंबर पे करना है, ठीक है। बहुत ही सिंपल है, ठीक है। हाँ तो गाइस आप देख सकते हैं अब मैं राइट साइड आ गया हूँ। तो राइट साइड में भी वैसे ही करना है आपको, 28 और 26 के बीच में रखना है, मतलब 27 नंबर पे रखना है। मैं इसको भी हैमर से ठोक देता हूँ जिससे कि वो आ जाएगा अपनी जगह पे।
थोड़ा सा और रह गया। थोड़ा सा और रही है। तो गाइस आप देख सकते हो ये आ गया अपना 27 नंबर पे। ये पॉइंट आपको दिख रहा होगा, देख सकते हो। थोड़ा बहुत हल्का सा ऊपर नीचे चलता है पॉइंट, बाकी ये एकदम एग्जैक्ट सही जगह पे। अभी इसमें एडजस्टर है इसलिए अपने को समझ में आ जाता है कि एकदम एक्यूरेट कितने नंबर पे करना है। तो बस ये हो गया। इसके बाद बस अपने को अब कुछ नहीं करना है, चेन क्लीन करना है और उसके बाद उसको चेन लूप करना है और बस खत्म काम। और इसके बाद ये देखो इसमें मतलब मट्टी वट्टी लगी हुई है, तो इसमें अच्छे से ऑयल डाल के नेटों को टाइट करना है। ठीक है गाइस, तो अब इसको अपन टाइट कर लेते हैं और एक बार दोनों चेक कर लेंगे बराबर ये नहीं है, इधर भी 27 पे और इधर भी 27 नंबर पे। तो बस इसके बाद अपने को ये बोल्ट को टाइट कर लेना है 22 नंबर का। ठीक है, तो ये वीडियो जो है NS RS AS के लिए, क्योंकि इनमें ये ऐसा सिस्टम आता है रजिस्टर वाला। बाकी बाइकों का तो मुझे नहीं मालूम, क्योंकि KTM में भी ऐसा नहीं रहता है। ठीक है गाइस, बहुत ही सिंपल है, बहुत ही सिंपल। इसमें मतलब सबसे सिंपल तरीका है मतलब चेन को टाइट करने का। मतलब बाकी तो और छोटी गाड़ियाँ हैं ना, उनमें भी इतना मतलब सिंपल नहीं रहता, मतलब बहुत ही सिंपल है ना। तो इसमें हाफ एक्सल होता है, बस एक मेन एक्सल होता है और कुछ होता ही नहीं। मतलब एक 22 नंबर का आपको बोल्ट लूज़ करना है और उसके बाद बस ये एडजस्टर को हैमर से आपको ठोकना और बस आपकी चेन टाइट। बाकी गाड़ियों में तो बहुत दिक्कत आती है, मतलब उसमें सिर्फ लाइंस होती है ऐसी, उससे आपको चेक करना रहता है कि आपकी चेन सही से बराबर टाइट हुई नहीं हुई। मतलब नहीं तो चक्का के एक साइड ज़्यादा टाइट हो जाते बोल्ट और एक साइड कम। तो गाइस आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और अगर कोई भी दिक्कत है बाइक से रिलेटेड तो मुझे वीडियो के नीचे कमेंट करें। बाय बाय।